अल्लाह तुम्हारी औलाद के बारे में तुमको इरशाद फरमाता है कि एक लड़के का हिस्सा 2 लड़कियों के हिस्से के बराबर है, और अगर औलाद मैयत सिर्फ लड़कियां ही हों, यानी 2 या 2 से ज्यादा, तो कुल तरके में उनका 2/3 है। और अगर सिर्फ एक लड़की हो तो उसका निस्फ है। और मैयत के मां बाप का यानी दोनों में से हर एक का तरके में 6ठा हिस्सा है, बशर्ते के मैयत की औलाद हो। और अगर औलाद न हो और सिर्फ मां बाप ही उसके वारिस हों तो 1/3 मां का हिस्सा है, और अगर मैयत के भाई भी हों तो मां का 6ठा हिस्सा हो।